हे गाइस, कैसे हो सब लोग। मैं हूं शाहिद। आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल के एक नए वीडियो में। आज की वीडियो में मैं आपके सामने Redmi 8 का अनबॉक्सिंग करूंगा। आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे है 4GB 64GB की वेरिएंट Redmi 8, जो कि काफ़ी लोएस्ट प्राइस में आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत ही अच्छा फ़ोन है। आप देख सकते हैं इसका फीचर्स मैं सब इस वीडियो में बता दूंगा आप लोगों को, तो वीडियो को एंड तक पूरा दिखते रहना। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा, और अगर वीडियो पसंद है तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को प्रेस कर देना, ताकि मेरा कोई भी लेटेस्ट अपलोड आपको मिस ना हो सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। ये है वो डिवाइस, तो इसको अभी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। कौन कौन रेडी है? मैं तो रेडी हूँ बिल्कुल। तो 3, 2, 1 गो। हो गया अनबॉक्सिंग। आप लोग देख सकते हो इसके अंदर पहले तो ऐसे एक बॉक्स आएगा, जिसको ओपन करते हैं, देखते हैं उसके अंदर क्या है। पहले तो एक पिन है जो कि सिम ट्रे निकालने के लिए। उसके अंदर दिया गया है कवर, जो कि अच्छा होगा शायद, देखते हैं। हाँ, कवर अच्छा है। यह कवर, इसको साइड करते हैं। और यहाँ पे कुछ मैनुअल्स, गाइड मैनुअल्स है, इसको भी साइड करते हैं। और ये है हमारा मेन डिवाइस, इसको अभी दिखाएंगे आपको। आप लोग देख सकते हो ये है वो कलर रेड, जो कि मुझे बहुत पसंद आया। तो इसका क्या स्पेसिफिकेशन है, इसके बारे में पूरा बताएंगे। तो देख सकते हो इसके अंदर और भी कुछ है, तो देख लेते हैं क्या है इसके अंदर है। देख सकते हो यहाँ पे सी टाइप केबल दिया गया है। यहाँ पे आपको 10 वाट का सिंपली चार्जर दिया गया है, इसमें कोई फास्ट चार्जर नहीं दिया गया है। आप लोग नॉर्मली इसके साथ फास्ट चार्जर परचेस कर सकते हो, आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पे आपको सी टाइप केबल देखने को मिल जाएगा, जो कि ये रेंज में फ़ोन में नहीं होता था, लेकिन इसमें दिया गया है, आप लोग देख सकते हो। और कुछ नहीं है। यहाँ पे सेट के बारे में बात करेंगे। ये है वो, इसका कलर कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसको उठा देती हूँ तो यहाँ पे कुछ शो करेगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे डिज़ाइन बाय Xiaomi लिखा है, आप लोग देख सकते हो। ये है डिवाइस का एकदम फ्रंट साइड, जो कि ऊपर में नॉच है, लेकिन एक कमी है, इसमें कोई प्रोटेक्टर नहीं दिया हुआ है पहले से। इसको आप लोगों को परचेस करके लगाना होगा सेफ्टी के लिए। यहाँ पे कोई प्रोटेक्टर नहीं है, लेकिन बैक साइड में जो ग्लास है वो काफ़ी अच्छा है, आप लोगों को देख सकते हो आप लोग, काफ़ी अच्छा है। और इस फ़ोन में बैटरी बैकअप दिया गया है 5000 mAh, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आप अगर फ्री फायर पबजी खेल के कटाओगे तो एक दिन शायद हो जाएगा, लेकिन ये सब नहीं करोगे, आप लोग कैजुअली नॉर्मल यूज़ करोगे तो एक दिन आराम से आपका गुजर जाएगा। तो आप लोग बैटरी बैकअप के बारे में बात करना चाहते हो तो बहुत ही बढ़िया है। और इसमें ये 8000 के अंदर यहाँ पे 4GB 64GB का वेरिएंट दिया गया है, जो कि बहुत बढ़िया है। यहाँ पे 8000 के अंदर इतना सब कुछ मिल रहा है आप लोगों को। और यहाँ पे एंड्रॉयड सिस्टम भी आपको एकदम लेटेस्ट वर्जन पाई दिखने को मिल जाएगा, जो कि बहुत सारे न्यू फ़ोन में आ रहा है। इसमें भी वो एंड्रॉयड सिस्टम है, एंड्रॉयड पाई। ये कैमरा बहुत अच्छा है, इसका कुछ पिक लिया हुआ है, जो कि आप लोगों के सामने अभी मैं शो करूँगा। इसमें फ्रंट में आप लोगों को 8 मेगापिक्सल का एक सिंगल कैमरा दिख जाएगा, और बैक साइड में आप लोगों को डुअल कैमरा दिख जाएगा फिंगरप्रिंट के साथ। आपको दिख रहा है एकदम ऊपर में फ्लैश है, उसका नीचे 2 कैमरा है, उसके नीचे है यहाँ पे फिंगरप्रिंट, आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो आप लोग। और यहाँ पे राइट साइड में आप लोगों को वॉल्यूम अप डाउन का बटन दिख रहा है, उसके नीचे पावर का बटन है। और यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको सिम ट्रे का जगह दिख जाएगा। और ऊपर में आप लोगों को रिमोट का सेंसर मिल जाएगा, और नीचे में आप लोगों को स्पीकर, हेडफोन का जैक और सी टाइप केबल का जैक आप लोगों को मिल जाएगा। इसका जो ऊपर का ग्लास है वो काफ़ी पसंद आया मुझे। आप लोगों को भी कैसा लगा आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हो। आप लोग देख सकते हो ये जो ग्लास है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ये वीडियो अगर आप लोगों को ज़रा सी पसंद है तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, उसके साथ साथ बेल घंटी को प्रेस कर देना, ताकि मेरे कोई भी लेटेस्ट अपलोड आप लोगों से मिस ना हो सके। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।